थोड़ा कल्चर, थोड़ा इतिहास, थोड़ा नॉस्टैल्जिया, थोड़ा प्यार और साथ में सजाई हुई बहुत सारी कहानियां। सबसे पहले हम पहली रोटी गाय की निकालते हैं। इन सब के परफेक्ट बैलेंस से बनती है थाली। इन थालियों की हर कटोरी में एक अलग मिस्ट्री है, एक्सेप्शनल ऑन टेस्ट, जिसमें छुपी इनकी पूरी हिस्ट्री है। कहते हैं द एसेंस ऑफ एवरी प्लेस लाइज इन इट्स थाली। थाली एक अलग और एक अमेजिंग दुनिया है। आइए इस दुनिया को एक्सप्लोर करते हैं ऑन उत्सव थालीज ऑफ इंडिया। Co-powered by Golden Harvest. Kitchen partner Prestige Clip-On. Starts 16th October 8 p.m.